घास काटने से पहले मक्की का काम शुरू कर दिया। नमस्कार दोस्तों, आज है मेरा डेयरी फार्म शुरू करने का 85वां दिन। सुबह उठकर सबसे पहले किया गौशाला का काम जल्दी से, क्योंकि आज मक्की काटने के लिए हमें जाना था। इस बार सारी फसल पूरी तरह से ढह गई है और मक्की भी खराब ही हो चुकी है। दोपहर तक जितना काम कर सकते थे उतना किया और फिर घर पर आकर पनीर बनाया और बाकी छोटा मोटा घर का काम किया। शाम के वक्त गौशाला को जल्दी चला गया, क्योंकि गोरी के लिए हरा ताजा चारा काटना था और फिर गाय को चारा पानी करके दूध लेकर घर को वापिस आ गया।